ये कहानी है नीलगिरी गांव की, जहां रात होते ही जंगल के उस छोर पर बनी पुरानी हवेली से एक डरावनी औरत की चीख सुनाई देती थी। गांव वाले कहते थे कि वहां कोई जाता नहीं, क्योंकि जो भी गया वापस नहीं लौटा। रात के 9 बज रहे थे। हवा तेज चल रही थी। दोनों दोस्त घर जाते हुए बात कर रहे थे। अरे राहुल, सुना तुमने? आज फिर से हवेली से चीख सुनाई दी। अरे यार छोड़ ना, हवा होगी शायद, या कोई जानवर। तू इतना डर क्यों रहा है? यार, हवा इतनी डरावनी आवाज में नहीं चीखती। मैं बोल रहा हूँ ना, कुछ नहीं है। चल अभी जाके देखते हैं। दोनों दोस्त ऐसे ही बातों बातों में उस पुरानी हवेली के पास पहुंच गए। चल भाई, हवेली का अंदर जाके देखते हैं। पागल है क्या? मैं कहीं नहीं जा रहा। ठीक है, मत आना, पर मैं साबित करूंगा कि वो सब फालतू की बातें हैं। राहुल ये कहकर हवेली की ओर बढ़ जाता है। सोहम डरते डरते उसे जाते हुए देखता है। जैसे ही राहुल हवेली के अंदर आता है, तभी उसे कुछ आवाज सुनाई देती है। राहुल, आओ, मेरे पास आओ। राहुल ये सुनते ही वो घबराकर बोलता है, कौन है? कौन है यहाँ? कौन बोल रहा है? ये कहकर राहुल उस कमरे की तरफ जाता है जिस कमरे से आवाज आ रही थी। रोहन जैसे ही उस कमरे के अंदर जाता है, वो देखता है कि बिस्तर पर एक बेहद खूबसूरत औरत बैठी हुई है। रोहन उसे देखकर डरते डरते बोलता है, तुम यहाँ? डरो मत, मैं यहाँ अकेली हूँ, बहुत अकेली। आओ, मेरे पास बैठो। उसकी मीठी आवाज और चमकदार आंखों को देखकर राहुल सम्मोहित होने लगता है। थक गए हो ना? बिस्तर पर लेट जाओ, आराम करो। राहुल खुद को रोक नहीं पाता है और जाकर बिस्तर पर लेट जाता है। राहुल जब नींद से जागकर जैसे ही उसने बगल में देखा, तो उसकी रूह कांप उठती है। बगल में वही सुंदर औरत नहीं, बल्कि लाल आंखों वाली, लंबे दांतों वाली, उलझे बालों वाली भयानक चुड़ैल लेटी हुई थी। चुड़ैल उसकी ओर देखती है और बोलती है, जाग गए प्यारे मेहमान। अब तुम कभी बाहर नहीं जा पाओगे। अगले दिन राहुल की लाश गेट के सामने पड़ा हुआ मिलता है। गांव वाले इस डरावना मंजर देख रहे होते हैं। उस दिन के बाद से नीलगिरी गांव में रात होने के बाद कोई भी हवेली की तरफ नहीं जाता। लोग कहते हैं आज भी वहां से उसी औरत की चीख सुनाई देती है, शायद अपने अगले मेहमान को बुलाती हुई। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई हो तो जल्दी से एक प्यारा सा लाइक कर दो और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।